फिशिंग करते वक्त इस महिला को पानी में फंसा हुआ एक मकाऊ तोता मिला जो मरने की हालत में था। तोता बहुत कमजोर था, इसलिए इन्होंने बिना देर किए इस तोते को बचाया और तुरंत बर्ड हॉस्पिटल ले गई और डॉक्टर्स ने इलाज शुरू किया। हालत बहुत खराब थी, पर इस परिंदे ने हार नहीं मानी। महिला की सही देखभाल और इलाज की वजह से तोता धीरे धीरे ठीक होने लगा। अब इस तोते के सारे रंग बिरंगे पंख वापस आ गए हैं और यह पूरी तरह ठीक हो चुका था। ये तोता अब खुद से अखरोट तोड़कर खाता है और उस महिला की बिल्ली के साथ खेलता है। इस महिला के नेक काम ने इस तोते को नई जिंदगी दे दी और अब वो उसके फैमिली का हिस्सा है।